आइए दोस्तों, आज देखते हैं अगर आपको बार बार खांसी हो रही है और दवा लेने से डर लग रहा है तो ट्राई करें डाबर होनिटस सिरप। यह एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है जिसमें शहद, तुलसी, मुलेठी और अदरक होता है जो कि गले की खराश कम करता है, खांसी को नेचुरली ठीक करता है, इम्यूनिटी भी बढ़ाता है। और ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में जाके चैनल विजिट कर सकते हैं। दवाई इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।